अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो गेमिंग पे नहीं है बल्कि गेमिंग पीसी से रिलेटेड है कि किस तरीके से आप एक गेमिंग और रेंडरिंग प्लस स्ट्रीमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हैं अपना लिमिटेड बजट में रहते हुए। आज की वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि कोर आई फाइव फर्स्ट सेकंड थर्ड या कोर आई सेवन सेकंड फर्स्ट थर्ड जनरेशन से राइजन की तरफ मूव होना चाह रहे हैं। तो वो कौन से कंपोनेंट्स यूज़ करते हुए अपने गेमिंग पीसी को बजट में रखते हुए अपना एक अच्छा सा गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हैं जिसमें वो स्ट्रीमिंग प्लस रेंडरिंग और गेमिंग बहुत अच्छे से कर पाएँ। तो अब से इस चैनल पे मैंने सोचा है कि मैं टेक रिव्यूज़ किया करूँगा, टेक अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यूज़। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आज की जो वीडियो है उसको बनाने का पर्पज़ ये है कि आज हमारे कस्टमर हैं, उनके लिए हम पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जो कि लिमिटेड बजट में है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको ही हम वीडियो अपलोड करें ताकि और लोगों को भी गाइड किया जा सके। तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अभी हम इसमें पीसी असेंबल करेंगे और डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से कंपोनेंट्स हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। तो इस पीसी में जो हम कंपोनेंट यूज़ करने जा रहे हैं, सबसे पहले Ryzen 5 2600, ये 6 कोर एंड 12 थ्रेड प्रोसेसर है, मल्टीटास्किंग के लिए बहुत अच्छा है। और उसके साथ हम बोर्ड यूज़ करेंगे बजट में रहते हुए गीगाबाइट की तरफ से A320M चिपसेट। और रैम हम इसमें यूज़ कर रहे हैं 8 GB क्रूशल की, ये 32 मेगाहर्ट्ज़ की रैम है। और ग्राफिक्स कार्ड कस्टमर का अपना था, तो ग्राफिक्स कार्ड की प्राइसेस आपको पता है किस तरह बूस्ट होगी। उस पर भी हम इंशाल्लाह कुछ टाइम में एक वीडियो करेंगे और आपको ग्राफिक्स कार्ड से रिलेटेड प्राइस अपडेट भी देंगे। तो इनके पास जो ग्राफिक कार्ड था EVGA की तरफ से 1060 3 GB का ये ग्राफिक कार्ड है। और जो कि Ryzen 5 2600 जैसे प्रोसेसर के लिए मोर देन इनफ है हैंडल करने के लिए। और इस बिल्ड को पेयर करने के बाद मेरा ख्याल में इनको गेमिंग स्ट्रीमिंग रेंडरिंग किसी चीज़ में भी कोई इशू नहीं आने वाला। तो अब हम बढ़ेंगे असेंबलिंग की तरफ। और RGB केस है वो भी आपको दिखाते हैं। इसे हम इसमें RGB केस यूज़ करेंगे और कितने बजट वाला यूज़ करेंगे। और इसमें जो कूलर यूज़ होगा वो रेड ड्रैगन की तरफ से आने वाला रेवर कूलर है, RGB कूलर है। ये RGB कूलर यूज़ करेंगे इसमें हम। और ये पूरी बिल्ड इंशाल्लाह RGB बनेगी। कम से कम बजट में हम इसको कोशिश करेंगे कि आपको बना के दिखाएं और आप लोगों को भी गाइड किया जा सके कि किस तरीके से आप कम बजट में एक अच्छा गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
तो फाइनली पीसी रेडी हो चुका है। अभी आपको पीसी भी दिखाते हैं, और अगर किसी ने गेमिंग पीसी रिलेटेड, स्ट्रीमिंग रिलेटेड कोई गाइडलाइंस लेनी हो या कुछ भी पूछना हो प्राइजेस के हवाले से या कंपोनेंट्स के हवाले से, तो आप मुझसे कमेंट सेशन में पूछ सकते हैं। और अभी अब आपको पीसी दिखाते हैं, फिर उसके बाद उसकी प्राइस कॉस्टिंग के बारे में भी वो भी बताता हूँ आपको कि इसमें कितना एस्टिमेट आया और कितने। तो अब पीसी हमारे सामने है, इसको ऑन करते हैं। इसमें सामने 8GB स्ट्रिप है, और अभी मैं इसको आपको साइड से भी दिखाता हूँ। ये फर्स्ट लेयर की तरफ से केसिंग है, 8GB। इसके साइड पे भी टेम्पर्ड ग्लास आता है। इसमें हमने Ryzen 5 2600 और साथ रेड ड्रैगन का कूलर, GTX 1060 ग्राफिक्स कार्ड, हार्ड ड्राइव, SSD वगैरह लगा के बिल्ड किया है। इसकी टोटल कॉस्ट जो आई है वो 75,000 इसकी कॉस्ट है, जिसमें कस्टमर का ग्राफिक कार्ड उनका अपना था और बाकी चीज़ें हमने उनको प्रोवाइड की हैं। तो मज़ीद अगर कुछ डिटेल्स लेनी हो तो आप इसके बारे में या और मज़ीद गेमिंग पीसी, स्ट्रीमिंग पीसी के बारे में तो वो कमेंट्स में। जैसे कि आप लोगों ने अभी पीसी देखा, इस तरह की मज़ीद वीडियोस आपके साथ आज शेयर करते रहूँगा। और अब इसी चैनल पे टेक रिव्यूज़ करूँगा, अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन वीडियोस कि आपको क्या चीज़ कितने बजट से स्टार्ट होके कहाँ तक अवेलेबल है मार्केट में, और आपके लिए कौन सी चीज़ अच्छी है या आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप कौन सी चीज़ है जो आपकी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करेगी। तो वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करेंगे अगर कंटेंट अच्छा लगा है, और मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।